हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल टेक्निकल सादा। आज हम रिव्यू करेंगे 3mm का डाया ग्राइंडर 3mm। सो हम स्टार्ट करते हैं इसका रिव्यू। अब जैसे कि आप देख रहे हैं, ये पेपर है जिसमें पूरा बायोडाटा दिया गया है कि इसमें क्या क्या, इस बॉक्स में क्या क्या अवेलेबल है। पूरी डिटेल दी हुई है इसमें। ये वारंटी कार्ड है। ओके, ये इसके आल्सो नोटबुक है। आपने कुछ चीज़ स्टील से साफ करनी है, हदीद से, मेटल, स्टील, गल्वनाइज, कोई भी चीज़ की आप सरफेसिंग कर सकते हैं, सफाई कर सकते हैं, उसको अच्छे तरीके से साफ कर सकते हैं।